दोस्तों आप सबको पता है कि सर्दियां जा रही हैं और नज़ला ज़ुकाम खांसी और रेशा अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। इसी वजह से आज देसी हल टीवी ने एक ऐसी वीडियो बनाई है कि जाते जाते सर्दियां आपको ये निशानी छोड़ जाती हैं और गर्मियां सारी आपका बलगम गिरता रहता है, आपका रेशा दिमाग में रहता है और वो बहुत ज़्यादा तंग करता है। तो आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है बीमार लोगों के लिए। अब मेडिसिन खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि देसी टोटका जो आज मैं आपको बता रहा हूँ इंशाल्लाह बुखार, नज़ला ज़ुकाम, खांसी और बलगम, रेशा गिरना दिमाग से, हर किस्म की ये तकलीफ़ को आपकी दूर करेगा। लेकिन ये कंप्लीट वीडियो आप लोगों को देखनी पड़ेगी, इसके बाद आपको सोल्यूशन मिलेगा। एक ऐसी वीडियो जो आपकी बिल्कुल ज़िंदगी बदल देगी। दायमी नज़ला जो आपके दिमाग में बैठ जाता है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। नज़ला ज़ुकाम खांसी वगैरह सब कुछ ख़त्म होगी। आज की वीडियो में कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट शामिल हैं कि इनको हम हरगिज़ स्किप नहीं कर सकते और इसको यूज़ करके हम मज़ीद इतने बेनिफिट्स हासिल कर सकते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। सबसे पहले दोस्तों हमने यहाँ पर लेना है मिंट लीव्स, यानी पुदीने के सिर्फ पत्ते, टहनियाँ नहीं लेनी। इस तरह जो आपकी सामने नज़र आ रहे हैं, आपके सामने नज़र आ रहे हैं, इस तरह से आप लोगों ने लेने हैं पुदीने के पत्ते। ठीक है, 5 से 6 पत्ते आप ले लीजिए। और सेकेंडली यहाँ पर दोस्तों मौजूद है, यहाँ 3 चीज़ें एक साथ मैंने डाली हुई हैं, अगर आपको नज़र आ रही हो। यहाँ पर दोस्तों ये आप देखें, ये ग्रीन टी भी है, ग्रीन टी लीव्स भी हैं, काली मिर्च भी है, 4 से 5 दाने काली मिर्च के हैं। ये तकरीबन आधी चम्मच जो है वो ग्रीन टी की है और साथ में सिनेमन स्टिक्स हैं जो कि आपको गर्म रखते हैं, वो 3 से 4 ऐड हो रहे हैं। ठीक है, फिर एक और चीज़ ऐड होती है, वो वीडियो बनाने के दौरान मैं आपको बताऊंगा। तो आइए चलते हैं इस ज़बरदस्त सी एक रेमेडी को बना लेते हैं। दोस्तों इस रेमेडी को बनाने के लिए, इस मैजिकल ड्रिंक को बनाने के लिए हमें सबसे पहले 1.5 से 2 गिलास पानी के चाहिए हैं। ये मैं इसमें ऐड कर दूंगा। आप लोग कोई भी पतीला ले सकते हैं, मुझे इसमें इजी था और इसमें नज़र भी अच्छे से आएगा तो इसलिए मैंने ये बड़ा पतीला लिया है, बड़ा सा ये फ्राइंग पैन लिया है। 2 गिलास पानी के ऐड कर लेने के बाद हम इसको छोड़ देंगे पानी गर्म होने के लिए। फिर इसके बाद नेक्स्ट प्रोसीजर क्या है वो भी आप देख लीजिएगा, और वो एक चीज़ क्या है जो इसमें ऐड करनी थी वो भी देख लीजिएगा। हमारा पानी जो है दोस्तों बिल्कुल बॉयल होने को आ गया है। अब हमने इसमें सबसे पहले ये वो चीज़ थी जिंजर का पेस्ट। अब आखिर में इस वीडियो को जब ये ड्रिंक बन जाएगा फिर इसमें हम एक और चीज़ ऐड करेंगे, वो भी आप देख लीजिएगा। ये जिंजर का पेस्ट तकरीबन 1 से 1.5 इंच का टुकड़ा है, उसको मैंने कूट पीस कर ये अपने पास निकाल लिया है। ये हमने सारा इसमें ऐड कर देना है। जिंजर दोस्तों हमारे फ्लू के लिए इतनी बेनिफिशियल चीज़ है कि मैं आपको बता नहीं सकता। ये हमारे फ्लू को कंट्रोल करती है, फुजले में कन्वर्ट करके फुजले के ज़रिए बाहर निकालती है। जितना भी रेशा होता है दिमाग का उनको गिरा देती है। 1 से 1.5 दिन आपका रेशा बिल्कुल गिरता रहता है और आपका फुजले के ज़रिए टोटल निकल जाता है। ठीक है, अब दूसरे नंबर पर ये जो मैंने आपको बताया था काली मिर्च, सिनेमन स्टिक और साथ में ग्रीन टी लीव्स, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। और आखिर में हमने इसमें ऐड करना है ये जो मिंट लीव्स थे, 5 से 6 पत्ते, ये हम इसमें ऐड कर रहे हैं। इसको आप छोड़ दीजिए, पकने दीजिए। जब ये जितनी देर तक ये पकता है मैं आपको इनके थोड़े से फ़ायदे बता दूं। दोस्तों ये तमाम अज्जा जो ऐड हुए हैं कुछ ठंडे हैं, कुछ इनके मिजाज हद से ज़्यादा गर्म है। और याद रखिए वो बंदे हरगिज़ इसको इस्तेमाल ना करें जिनको बीपी का प्रॉब्लम है, मसाने की गर्मी है, वो इसको यूज़ ना करें। ठीक है, ये वो लोग यूज़ करें जो नॉर्मल है, उनका फ्लू रुक नहीं रहा, दायमी ज़ुकाम है जो कि नीचे नहीं गिर रहा सर से और बिल्कुल उनका जीना हराम हुआ है, वो ये इस नुस्खे को लाजमी इस्तेमाल करें। बीमार अफराद ये वाली चीज़ पीकर अपना बुखार भी दूर कर सकते हैं। नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बलगम, अटकना, बार बार फ्लू का आना, नाक के ज़रिए गिरना, ये सारी प्रॉब्लम्स बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी। आप बच्चों को भी पिला सकते हैं। इसको आप पका लीजिए। 1 गिलास पानी का जब रह जाएगा फिर आपने इसका चूल्हा बंद कर देना है। अभी मैं इसको छोड़ देता हूँ पकने के लिए। दोस्तों आप देख सकते हैं जोशो खरोश से ये उबल चुका है। अब हमने चूल्हे की आंच को बंद कर देना है। हमारे पास 1 गिलास पानी का रह चुका है, 1 गिलास पीछे ये बच चुका है। चूल्हे की आंच को बंद कर दीजिए। अब आपने इसको स्टेन कर लेना है। स्टेनर की मदद से स्टेन करके जो सारा इसका गूदा है तमाम अज्जा का इनको लैदा कर लीजिए। और जो आपके पास ड्रिंक बचा है ये आपके कीमती बहुत ही गोल्डन ड्रिंक है। तो आइए चलते हैं इसको स्टेन करके मैं आपको मज़ीद इसके बारे में बता देता हूँ, इसका इस्तेमाल का तरीका भी। जी तो मेरे दोस्तों हमारा ड्रिंक रेडी हो चुका है, मैंने स्टेन करके इसको रख लिया था। अब आते हैं यूसेज की तरफ कि इसको हमने यूज़ कैसे करना है, किन औकात में यूज़ करना है। तमाम इंग्रेडिएंट्स, तमाम चीज़ें मैंने एक एक चीज़ आपको बता दी है। अब डिटेल ये है कि आप इसको इस्तेमाल कब करें, किस वक्त करें।
तो इसको आप लोगों ने रात को सोने से पहले खाना शाना खा के 1 घंटे के बाद जब आप वॉक करके आएंगे, घर आ जाएं, फिर इसके बाद आप ये चीज़ क्रिएट करिए। फिर इसके बाद आप लोगों ने सोने से पहले, बेड पर जाने से पहले आप लोगों ने 1 गिलास पूरा पी लेना है। रात को सो जाना है। सुबह जब आप उठेंगे आपका नज़ला, ज़ुकाम, खांसी इतनी इफ़ेक्टिव चीज़ है कि आप सोच भी नहीं सकते, उसी वक्त ख़त्म हो जाएगी। सुबह जब आप उठेंगे आपकी मॉर्निंग फ्रेश होगी। इसके अलावा नींद पूरी होगी, नींद बिल्कुल आपको सुकून देगा, माइंड रिलैक्स करेगा। आपका गला, अगर आपकी खांसी है बहुत ज़्यादा, उस खांसी को भी ख़त्म करेगा। बुखार अगर है वो उसी वक्त इंशाल्लाह सुबह मॉर्निंग में बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। लेकिन यूज़ करने से पहले आप लोगों ने इसमें मिठास ऐड करने के लिए इसमें शहद ऐड करना है। शहद आप हस्बे ज़रूरत ऐड कीजिए, जितना आप मीठा पीना चाहते हैं। ये वेट लॉस के लिए भी बहुत अच्छी चीज़ है और साथ ही साथ आप लोगों की खांसी के लिए भी बहुत अच्छी चीज़ है। खांसी को फौरी तौर पर ख़त्म करता है और आपके गले को रिलीफ भी देता है। 1 चम्मच हम शहद का इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से आप लोगों ने मिक्स कर लेना है। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा, फिर इसके बाद जो तरीका आपको बताया है इस पर अमल करके आप अपनी तमाम तर प्रॉब्लम्स का सलूशन ले सकते हैं। फ्लू की वजह से बाल भी वाइट होते हैं, दायमी ज़ुकाम हो जाता है, बाल हमेशा हमेशा के लिए वाइट हो जाते हैं। उस बीमारी से भी बचिए। अगर आप बालों को काला करना चाहते हैं तो मेरी ढेर मारा हुआ वीडियोज़ का जाकर आप वो भी देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की रेमेडी। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद लाजमी आई होगी। जाते जाते देसी हेल्थ टीवी को सब्सक्राइब कराना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट किसी अच्छी सी वीडियो में। खुदा हाफिज़।